कुछ जानवरों और पक्षियों के ऐसे नाम जिन्हें सुनकर शायद आपको हंसी आ जाए और लास्ट वाला सुनकर तो शायद आपका कुछ और ही एक्टिवेट हो जाए। सबसे पहले ये है माउंटेन चिकन, जो कि है तो एक मेंढक मगर फिर भी इसका नाम माउंटेन चिकन रख दिया गया क्योंकि इसके बोटियों का स्वाद बिल्कुल ही पहाड़ी मुर्गे जैसा होता है। नेक्स्ट ये है बुबीज, जो कि दिखने में एक पक्षी जैसा है। अगर सिंगल बर्ड दिखे तो इन्हें बोबी कहते हैं और अगर दो दिखे तो बुबीज। नेक्स्ट इसका नाम रखते समय तो शायद नाम की कमी हो गई होगी या फिर किसी बड़े शैतान का दिमाग होगा क्योंकि इसका नाम रखा गया है हड्डी के कान वाली, आगे खुद ही पढ़ लेना, मैं तो नहीं पढ़ रहा। इंग्लिश में इसे बोनी ईयर्ड एज फिश कहते हैं। ऐसा नाम कौन रखता है भाई? अब आप कमेंट करके बताओ आपको क्या फीलिंग आई।